अगर कोई कुत्ते या बिल्ली को फ्रैक्चर है तो क्या करें? सबसे पहला स्टेप है फ्रैक्चर को स्प्लिंट करना। अगर आप उस जानवर को वेट के पास लेके जा रहे हैं और फ्रैक्चर के साथ साथ उसे घाव भी है, तो स्प्लिंटिंग से आप उसके हड्डी को सीधा रख सकते हैं और उसका दर्द भी कम कर सकते हैं। छोटे कुत्ते या बिल्लियों के लिए आप टंग डिप्रेसर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि बड़े कुत्तों के लिए आपको कुछ बड़े चीज की जरूरत होगी, जैसे बांस का पतला सा टुकड़ा। अगर आप रेस्क्यू करते रहते हैं तो आप कुछ प्लास्टिक स्प्रिंट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। स्प्रिंटिंग करते समय पैडिंग देना बहुत जरूरी होता है, जिससे पैर पर ज्यादा दबाव ना हो और त्वचा ज्यादा रगड़े ना। इसके साथ ही आप अपने पास मेलोनेक्स और कार्प्रोफेन रखें, जिससे सूजन और दर्द बहुत कम हो सकता है। Pain and swelling from the fracture. सबसे पहले आप स्प्लिंट को सही साइज में काटें। स्प्लिंट की लंबाई फ्रैक्चर के बगल के दो जोड़ों जितनी होनी चाहिए। अगर फ्रैक्चर एक जोड़ के पास है तो स्प्लिंट की लंबाई फ्रैक्चर के ऊपर वाले जोड़ से नीचे वाले जोड़ तक होनी चाहिए। स्प्लिंट को अच्छी तरह पैड करने के लिए ढेर सारी रुई और गौज का इस्तेमाल करें और देख लें कि रुई हर जगह समान फैली हो। अब तय करिए कि स्प्लिंट कैसे लगाएं। अगर फ्रैक्चर में घाव भी है तो स्प्लिंट को एक्स्ट्रा पैडिंग दें और रोजाना उसे बदलते रहें। घाव को अच्छी तरह साफ करें, फिर फ्लाई ऑइंटमेंट और बैंडेज लगाएं। फ्रैक्चर हुए पैर को सीधा रखें और टेप के साथ स्प्लिंट लगाएं। टेप को ज्यादा भी जोर से ना लगाएं, जिससे उनका रक्त संचार ही रुक जाए, पर इतना कस लें कि स्प्लिंट जगह पे बने रहे। नीचे से शुरुआत करते हुए पूरे पैर को अच्छे से गौज से लपेट लें। ऐसे लपेटें कि नई परत पिछली परत के ऊपर हो। गौज को ज्यादा जोर से ना लपेटें, जिससे पैर में रक्त संचार ही बंद हो जाए। अगर आपको अगले दिन पैर में सूजन दिखी तो आपने गौज बहुत कस के बांध दी है। अगली बार गौज को थोड़ा ढीला बांधे। अब ये जानवर वेट के पास जाने के लिए तैयार है। इस दौरान इसे थोड़ा आराम भी मिलेगा। अब आप ये जानकारी सबके साथ शेयर करें, ताकि हम और जानवरों की मदद कर सकें। What should be, who should be, to be or not to be? Booyah. Booyah. The curlet. That can't go in bloopers. Okay. I'm so educational.